नमस्कार दोस्तों, योग मंत्रा पे आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे कोल्ड कफ की, सर्दी जुकाम की। बहुत से लोगों को इस बदलते मौसम में सर्दी जुकाम बहुत जल्दी हो जाता है, या जगह चेंज होने की वजह से भी सर्दी जुकाम हो जाता है। एलर्जी होती है जिन लोगों को, उन लोगों को भी सर्दी जुकाम हो जाता है। और बाहर हवा में इतना ज़्यादा प्रदूषण, उस वजह से भी लोगों को जुकाम हो जाता है, या गले में खराश होती है, खांसी आती है। तो ये सारी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए हम कुछ योगासन करेंगे, जिससे कि हमारे शरीर की इम्यूनिटी स्ट्रांग हो, हमारे शरीर का विल पावर स्ट्रांग हो और हम इन चीज़ों से छुटकारा पा सकें। इसलिए लास्ट तक हमारी वीडियो पे बने रहिएगा। हम कुछ घरेलू टिप्स भी जानेंगे। तो हम कुछ योगासन और घरेलू टिप्स से ही अपने इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं, क्योंकि जुकाम खांसी में एलोपैथिक दवा तो सूट नहीं करती है। बहुत से लोगों को जुकाम को सुखा देती है, जिसके कारण और भी ज़्यादा समस्या गंभीर हो जाती है। इसलिए हमें ये जो हमारे सर्दी जुकाम की समस्या हमें परेशान कर रही है, इसके लिए हमें जो है योगासन करना चाहिए, जिससे कि हमेशा के लिए हम इस समस्या को समाप्त कर सकें। तो आइए हम सबसे पहले देखते हैं कि कौन से योगासन करने हैं। इसके पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। कमेंट करें और लाइक करें। आइए हम देखते हैं वो कौन सा प्राणायाम है जिन्हें करके हम अपने जो नज़ला या जुकाम खांसी की शिकायत है इसे दूर कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें करना होगा डीप ब्रीदिंग। डीप ब्रीदिंग करने से हमारे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ेगी और हमारे शरीर का विल पावर बढ़ेगा, हमारी स्टेमिना स्ट्रांग होगी। तो हम करते हैं डीप ब्रीदिंग, भस्त्रिका प्राणायाम। लंबी गहरी सांस लेंगे और लंबा गहरा ही छोड़ेंगे उसे। जितना ज़्यादा गहरी लंबी सांस लेंगे उतना ही ज़्यादा हम उसे छोड़ेंगे। तो आइए, डीप ब्रीदिंग कई तरह से करते हैं। हमें फास्ट डीप ब्रीदिंग भस्त्रिका जैसे करनी है, तो ये इस तरह से करेंगे। अब हमें स्लो डीप ब्रीदिंग भी थोड़ी देर करनी चाहिए। जितना गहरा लंबा सांस भरेंगे उतना ही ज़्यादा गहरा छोड़ेंगे। श्वास अंदर भरा, श्वास बाहर छोड़ा। इस तरह हम स्लो डीप ब्रीदिंग और फास्ट डीप ब्रीदिंग दोनों करेंगे। और अब हम करते हैं कपालभाति। कपालभाति हमें कपालभाति कितनी तरह से हमें करनी चाहिए। देखिए, सबसे पहले तो हम श्वास को बाहर छोड़ेंगे, दोनों हाथों में ज्ञान मुद्रा बनाएंगे और श्वास को बाहर छोड़ेंगे। जब हम श्वास बाहर छोड़ेंगे हमारा पेट अंदर जाएगा, तो हमारी पेट की भी सारी समस्याएं दूर होंगी। इस कारण भी पेट का सिस्टम भी जब सही नहीं रहता, इस कारण भी लोगों को जुकाम जल्दी होता है। तो आइए हम देखते हैं कपालभाति। इस तरह ये नंबर 1 था। और दूसरी क्रिया इस तरह से हम करेंगे। अपने पहले राइट नोज से कपालभाति करेंगे, फिर लेफ्ट नोज से करेंगे। फिर लेफ्ट से, इस तरह करने के बाद फिर हम एक बार लेफ्ट से, फिर राइट से, फिर लेफ्ट से, फिर राइट से, इस तरह से करेंगे। जब इस तरह हम करेंगे तो हमारे नॉस्ट्रल साफ होंगे, जिससे कि हमें सांस लेने में प्रॉब्लम नहीं होगी और हमारे पेट की भी सारी समस्याएं दूर होंगी और हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी, जिससे कि हमें ये जो जुकाम जल्दी हो जाता है ये नहीं होगा। और जिन लोगों की नाक बंद है, उनको सांस लेने में दिक्कत हो रही है और वो ये कपालभाति नहीं कर पा रहे हैं, वो लोग यदि उनकी लेफ्ट साइड की नोज बंद है तो राइट साइड करवट लेके आप थोड़ी देर के लिए लेट जाएं। और अगर राइट साइड की बंद है तो लेफ्ट साइड थोड़ी देर करवट लेके इस तरह से आप लेट जाएं। आप देखेंगे आपकी जो नोज है वो साफ हो जाएगी, नोस्ट्रल साफ हो जाएगी और आप फिर आराम से कपालभाति कर पाएंगे। आइए अब हम करते हैं अनुलोम विलोम।
अनुलोम विलोम जो हमारे शरीर में कफ बनता है उसका बैलेंस बना के रखता है, जिसके कारण हमें की खांसी और जुकाम नहीं होता है। तो आइए हम करते हैं अनुलोम विलोम। अनुलोम विलोम बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। इसको यदि हम इसका निरंतर अभ्यास करेंगे तो हमें जुकाम खांसी से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। तो आइए हम करते हैं अनुलोम विलोम। सीधे बैठ जाएंगे, एक हाथ में ज्ञान मुद्रा, दूसरे हाथ में विष्णु मुद्रा बनाते हुए अपने नोज में अपने राइट नोज पे अपने थंब को, लेफ्ट में रिंग फिंगर को रखते हुए पहले हम लेफ्ट से सांस भरेंगे और राइट से छोड़ेंगे, फिर राइट से लेंगे और लेफ्ट से छोड़ेंगे। हमें सबसे पहले लेफ्ट से ही सांस अंदर लेना होगा, राइट से नहीं लेंगे, क्योंकि हमें चंद्र भेदी प्राणायाम करना है, जिससे कि हम शांत स्वभाव का भी रहे। आइए हम देखते हैं। फिर राइट से, फिर राइट से लिया, फिर लेफ्ट से छोड़ा। इस तरह यदि आप अनुलोम विलोम प्राणायाम करेंगे, आप जितना ज़्यादा लंबा सांस लेंगे और जितना ज़्यादा छोड़ेंगे और जितना धीरे लेंगे, बहुत जल्दी हमें इस तरह नहीं करना है। इस तरह हमें नहीं करना है। हम जितना धीरे सांस लेंगे और जितना ही धीरे सांस को छोड़ेंगे, उतना ही ज़्यादा ये हमें फायदा देगा। तो ये हो गए प्राणायाम। ये जो योगासन है, इनका हम निरंतर अभ्यास करेंगे तो हम 100% अपने इन समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। और आइए हम जानते हैं कि हमें और क्या करना चाहिए। हमें सबसे पहले तो पानी ज़्यादा पीना चाहिए। सर्दियों में लोग पानी पीना कम कर देते हैं, जिससे कि उनकी पेट की गड़बड़ी हो जाती है और उन्हें ये खांसी जुकाम की शिकायत हो जाती है। तो हमें जो है ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए। और सर्दी में हम यदि ठंडा पानी नहीं पी सकते हैं या नुकसान करता है, तो हम हल्का गुनगुना पानी पिए, लेकिन पानी हम पिए। बहुत से लोग तो सर्दियों में 2 गिलास में ही सारा दिन निकाल देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। कम से कम आपको 3 लीटर पानी पीना चाहिए दिन में। और रात में सोते समय आप गरम दूध में हल्दी डाल के पिएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा करेगा। इसके साथ में आप गुड़ का सेवन करते हैं तो ये और भी ज़्यादा फायदा करेगा। गुड़ आप देसी वाला यूज करेंगे, जो पीला ये जो गुड़ आता है मार्केट में, वो वाला नहीं, जो काली बेली वाला गुड़ होता है, देसी गुड़ होता है, उसका इस्तेमाल करेंगे। क्योंकि वो जो गुड़ होता है वो टाटरी से साफ किया होता है, फिटकरी से साफ किया हुआ होता है, उसके कारण दूध फट जाता है। तो आप गुड़ को काट के भी खा सकते हैं, या आप हल्दी और गुड़ को दूध में डाल के पका के और फिर गरम गरम ये दूध पिएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा जुकाम में फ़ायदा करेगा। और पानी एक भगोने में खौला लें, उसमें अजवाइन और लौंग डाल के उसका स्टीम लेंगे चद्दर से ढक के, तो ये भी हमारे जो है पूरी जो सांस की नली होती है, हमारे गले की और जो नोज़ होती है, इनको साफ कर देगा और हमें जुकाम में राहत मिलेगी। और हम एक तवे में लौंग 5-6 डाल के और 4-5 काली मिर्च डाल के भूनेंगे, और जो जब वो जलने लगेगा, उसका जो धुआं निकलेगा, उससे हम श्वास द्वारा उसको अंदर लेंगे, उसकी गंध को लेंगे, तो वो भी हमारे गले को साफ करेगा और हमें जुकाम में राहत मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें आप अपना के अपने जुकाम और सर्दी से और खांसी से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। तो आप ये सारी चीज़ें अपनाइए, स्वस्थ रहें और निरोग रहें। धन्यवाद।